हम राजस्थानियों को खाने के साथ साथ कुछ ना कुछ चाहिए होता है, जैसे कि पापड़ है, नमकीन है। उसी तरह मैंने आज बनाया है पापड़ की छुरी। इसमें मैंने क्या करा, पापड़ को सेक के क्रश कर लिया, फिर उसमें मैंने हरी मिर्ची, प्याज, टमाटर और फिर कुछ मसाले डाले, जैसे कि लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा जीरावन मसाला, चाट मसाला, नींबू का रस, और फिर मैंने धनिया डाल के अच्छे से मिक्स करा और इसको एंजॉय करा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ। ओके बाय।